आज घर पे अचानक से मेहमान आ गए और मुझे कुछ झटपट और जल्दी से कुछ अच्छा सा बनाना था जिसमें ज़्यादा टाइम भी ना लगे। तो मैंने क्या करा, कढ़ाई में ऑयल गरम करा, उसमें कुछ खड़े गरम मसाले, प्याज, हरी मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट और कुछ खड़ी जो लाल मिर्च होती है ना वो डाली और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें चिकन डालकर इसको मिक्स कर लो और इसके बाद इसमें टमाटर और कुछ पाउडर मसाले डालो और उसको अच्छे से मिक्स करके 5 मिनट ढक के पका लो। 5 मिनट बाद दही डालकर इसको मिक्स करो और 5 मिनट के लिए फिर से ढक के पकाओ। अब इसमें चावल डालकर इसको मिक्स कर लो पहले और उसके बाद पानी डालकर इसे 10 मिनट ढक के पकाओ। तो लीजिए 20 से 25 मिनट में आपकी चिकन बिरयानी बनकर तैयार है। गर्मा गर्म सर्व करो। तो चलो अब इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लो। बाय बाय।